sir. Okay. Yes. Now I'm sharing the screen. Can you see that screen? Yes. अभी सुनाई दे रहा है? Yes sir, but someone is disturbing. Yes sir. Okay, now let's see that. Let's see the screen. Now it's okay. Voice is okay, sir. Perfectly okay. Okay, this is the screen, and if you see, as a whole poetry is available here. The whole poetry is available here. This program I'm talking about. This program, if I upload it, it will speak up the whole poetry. It may not be that legible. But you may not be able to hear it so clearly as we speak, but you can recognize that it is speaking. That's the beauty of. That's the beauty of this microbit. Okay. Let's do one more accelerometer. I have shown you. Let's show temperature. How it shows? What is the room temperature now? Let's see. See, for writing for showing the room temperature, I have to write only two lines. You cannot believe it, but it is so fact while working with microbit. I am uploading a temperature project. Let's see how that temperature is uploaded here. Okay, I am uploading this into microbit, and see, it will show temperature, room temperature. It should be around 25 or 26. नमस्कार सर. यस यस वांट टू से समथिंग. यस गो अहेड प्लीज. सर क्या काम कर रहे हैं सर? हाँ बताओ सर. कहाँ क्या काम कर रहे हैं?
Now you tell me what I am doing now. Yes, sir. I am uploading a program in Microbit. It is not going there. That's why I am trying to see, find it out. Generating program? Not generating program. I am burning a program into Microbit, okay? Yes, sir. This how much time is it? One minute. Sir, how much time it is taking to upload? It's taking to upload at least 30 seconds, minimum 30 seconds time. Yeah. Can you see it? It is showing 25 degree 10 centigrade. Oh. It is showing 25 degree centigrade temperature. I uploaded a small program where it says there is an import statement from Microbit. I imported everything. Then I said display.scroll.temperature. Display.scroll.temperature. That's what I have just written. Only two lines. Yes, sir. And it is showing the room temperature. Can you see it? This is room temperature. Yes. Ye ulta dikha raha hai, but it is showing room temperature, 25 degree centigrade. Okay. Yes, sir. Any question now? No, sir. You may not have question. Any queries? So this is how the Microbit works. I have showed you how to scroll a sentence, scroll a line, how to help it to speak, then showing temperature, then showing accelerometer, and then compass. Now, if I explore it further, Mama, find that it has got lot of facilities available inbuilt. You have seen that Doremisa. Let me play that one. There is a famous song by Doris Day. Dore Misa. Let me find out if it is available here. Okay. Just hang on. Mama, this is the Doremisa program, that Doremisa song.
Yes, sir. I listen this sound. You have seen, na? So that way we can create tunes also. And you can create tunes. You can measure temperature. You can write sentences. You can sense the north-south, matlab direction, using this magnetometer inbuilt into it, and you can also sense the speed accelerometer. Magnetometer inbuilt? It is inbuilt. Everything is inbuilt. Nothing is outside. You have seen how small it is. Okay. Now what we'll do? We'll do something in Arduino now. Arduino, you have seen, na? I'll show you the screen again. I'll come back to the screen and I'll show you the Arduino IDE. In fact, Arduino IDE से आप इसको बेशक चला सकते हो. और Arduino जो है ये बहुत ही developed एक IDE है, जो ऐसे तो ये ओपन सोर्स है, कोई भी कुछ भी इसको यूज कर सकता है, चेंज कर सकता है. और ये पीवीसी माइक्रोबिट भी इसमें चलते हैं. So this is the typical Arduino ka jo output window hai. This is that output window. We'll do some work here first in BBC Microbit, then we'll do it in Arduino. Okay. See, for working it on the Arduino, working on Arduino, I am closing the MU editor. So I am going to Arduino now. Start this tool. Yes. No. I am going back to Arduino. If you see that in BBC Microbit, I have used the breakout board. The breakout board is something like this. What I have done, I have simply अरे समझ में नहीं आ रहा कुछ हमको. क्या समझ में नहीं आ रहा है? बतलाओ सर. कंटिन्यू. एक हार्डवेयर कंप्यूटिंग डिवाइस जिसका नाम है बीबीसी. ऑन दैट बीबीसी आई हैव कनेक्टेड इट विद अ कंप्यूटर एंड आई डिड सम small programming onto it. Now what I have done, I have added an extra LCD screen onto it. I have added an extra LCD screen onto it, and I am writing a program into that BBC Microbit, and it will work. So iska jo 5x5 ka jo usko use kar sakta at the same time. Dekhiye the curve, the graphics, beautiful graphics, you can do it. Sir, can a microbit, sir, can we connect as many microbit through radio signals as we want? Pichle din maine bola tha na, if you can make your problem statement clearly understood, then you can do it.
आप मेरे को लग रहा है आपका जो प्रॉब्लम स्टेटमेंट जो है ना आपने ठीक से बोल नहीं पा रहा हूँ, थोड़ा सा कंपोज करके बतलाइए क्या करना चाहते हो, देन आई विल टेल यू हाउ इट कैन डू इट. सर कैन वी कनेक्ट एज मेनी माइक्रो बिट थ्रू रेडियो सिग्नल्स एज वी वांट. यस यू कैन डू बट यू विल कनेक्ट इट थ्रू फ्रॉम व्हेयर, फ्रॉम अनदर माइक्रो बिट. आपने वो जिगली पॉप देखे हो ना? यस. इफ यू हैव से 100 स्टूडेंट्स इन अ स्कूल रूम एंड 100 स्टूडेंट्स आर होल्डिंग ए माइक्रोबिट ईच, यू कैन प्रोग्राम ईच माइक्रोबिट, यू कैन प्रोग्राम ईच माइक्रोबिट टू टॉक टू ईच अदर सच दैट when it will find the nearest one glow, it will glow. So you will find that रात में अगर देखेंगे तो आप देखेंगे जो 100 जिगली पॉप जैसे जो है ना ग्लो कर रहा है. So you can connect all those 100 microbeads with one another. करीब 100 मीटर तक ये सब लोग ये मतलब can talk to each other. Am I clear? Yes, sir. Somebody raised hand. Yes. So you can connect 100 microbit in a room with one another. And the other thing I was talking about that in BBC microbit you can connect it in Arduino. और उसमें आपने लिख सकते हैं, temperature measure कर सकता है, एक microbit दूसरे microbit के साथ communicate कर सकता है. एक माइक्रोबिट एक मोबाइल का जरिए भी कम्युनिकेट कर सकता है. ओके सी नाउ आई एम कनेक्टिंग द छोटा सा जो ग्राफिक स्क्रीन है उसको मैंने कनेक्ट किया हूँ. एट द सेम टाइम आई राइटिंग सो मेनी थिंग्स ऑन द स्क्रीन. ये 5x5 जो है ना इसमें आप वो कर सकते हैं. सो ऑल दिस थिंग्स कैन बी डन ऑन माइक्रोबिट. Am I clear now? Shall I move on? Yes, sir. Yes, sir. Okay. So, in fact, in the at around at 13 o'clock, I had an with electronics for you to explain them how to make a sanitizer, hands-free sanitizer. So. I had a project on hands-free sanitizer. It was another jumbo sanitizer. So I had an Waveiner on that. I did it on Arduino. So here I will show you how to develop that. Is that clear? Shall I move ahead now? Yes, sir. Yes, sir. Okay. इसमें क्या है एक स्प्रे सैनिटाइजर जो है ना, एक सैनिटाइजर बनाने के लिए क्या करना पड़ता है? एक सैनिटाइजर बनाने के लिए आपको जो जो चाहिए मैंने स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ, थोड़ा सा ट्राई टू अंडरस्टैंड हियर. दिस इज अ रियल लाइफ प्रोजेक्ट व्हाट आई एम गोइंग टू शो यू. ओके
Now let's focus here. एक सैनिटाइजर बनाने के लिए क्या चाहिए? एक ट्रिगर मैकेनिज्म चाहिए, एक ट्रिगर मैकेनिज्म चाहिए, और चाहिए एक स्प्रे करने के लिए एक मैकेनिज्म चाहिए. Let's take out this thing from here. Okay. My screen is visible now. Yes, sir. This is Arduino, okay. This is Arduino, and this is a sensor which senses proximity. Okay, this senses proximity. This is, the cost is around 70 rupees, okay. In India, it is costing around 70 rupees. The Arduino cost around 400 rupees. The whole board cost around 400 rupees. Agar aap se smart hai, toh ye 100 rupiya mein ye bana sakta hai. 500 rupiya mein ye mechanism ban jayega. और ये जो एक एलईडी है, इधर एक एलईडी है, ये मान लीजिए एक पंप है आपका, ठीक है. तो हम लोग क्या किया था ना, लुक एट द प्रोग्राम हियर. इफ यू सी द प्रोग्राम हियर, दिस इज कॉल्ड लाइब्रेरी फंक्शन. दिस इज कॉल्ड अ लाइब्रेरी फंक्शन. दिस न्यू थिंग डॉट एच, ये आपको वो जो आपका जो सेंसर है उसको सेंस करने के लिए, इसको जस्ट एक लाइन लिखने से ये बाकी सब कुछ कर देगा. एक लाइन लिखने से ये बाकी सब कुछ कर देगा. दैट्स द ब्यूटी ऑफ हैविंग आर्डुइनो. ये बहुत ही वास्ट है, आपने इसको बहुत ही वास्ट है ये, और आपने इसको एक लाइन लिखने से हो जाता है. अब देखिए, जस्ट ये फोकस कीजिए, एक लाइन में ये आपका अल्ट्रासोनिक जो प्रोब है वो काम कर रहा है. ये जो A5, A4, 200, ये तो मैंने इसमें डिफाइन किया हूँ. अगर इसको निकाल के सीधा अगर इधर A5, A4, 200 ये लिख देंगे तो ये लाइन का भी जरूरत नहीं है, ये लाइन का भी जरूरत नहीं है. बस एक लाइन में ये आपका काम तमाम हो गया है. ये सब डेफिनेशन है. इंटीजर मैंने रखा हूं, जरूरत नहीं है ये करने का. ये सीरियल डॉट बिगिन जो है, दिस इज एक्चुअली राइटिंग ऑन द सीरियल स्क्रीन. ये डिबग करने के लिए यूज होता है. दिस इज ऑल्सो नॉट रिक्वायर्ड. ये डबल लाइन जो है ना, दिस इज एक्चुअली पुटिंग इट आउट. बाकी ये पंप को चालू करने के लिए है. पिन मोड पिन, ये पिन को डिफाइन किया हूँ, पिन को जीरो कर दिया हूँ, और दूसरा एक पिन लिया हूँ मैंने. दिस आर ऑल GPIO पिन्स. GPIO मीन्स General purpose input and output. Am I audible now? Yes, please. Yes, sir. Now all these things are not required. I have commented them out while making it. I just use them, but otherwise these things are not required. इसको कर दिया हूँ. This serial, this all these things, these serials are not required. ये सब मैं निकाल दिया हूँ. Only this much is required. T is also not required. T को भी मैंने use नहीं किया. See how simple the program is. That's the beauty. If you look at, this is just, this is also a line. This is not required. This line is also not required. This line is also not required. Bas, that's, this is hardware computing. This is hardware computing. You are putting a microcontroller for your work. That's hardware computing. This is running a, eventually this will run a motor.
But now for motor, I am just making it a LED. मोटर लगाने के लिए फिर इधर मोटर लगाना है, फिर एक्स्ट्रा पावर सप्लाई लगाना है, ऑल दोस थिंग्स. Now let's see after burning it, how it looks. See. The moment I am taking my hand here, it is lighting up. Hello. Hello. नहीं मैं busy हूँ क्या person ना मैं आ रहा हूँ बस मेरे को थोड़ा time दीजिए मैं meeting में हूँ मैं आपको call कर लूँगा ठीक है please मेरे को थोड़ा time दीजिए see this ultrasonic sensor, it is sensing the presence of my hand and lighting up this LED. आप LED का जगह में आपने मोटर लगा दीजिए, वो मोटर अंदर बोतल का अंदर डाल दीजिए, वो बाहर लेके निकल के आ जाएगा. That's the touchless sanitizer. इसका जगह में ये LED का जगह में आपने अगर वो लगा देंगे, एक टैप के लिए जो solenoid valve आता है, अगर वो लगा देंगे, then it will start working. आपको टैप खुल जाएगा. Are you getting my point? और देखिए इसमें ये जो दो पिन मैंने यूज किया हूं, देखिए कंप्यूटर स्क्रीन में देखिए दो पिन मैंने यूज किया हूं, एक 9 एंड 13. इस बोर्ड में 0 से लेके 13 तक पिन्स है, जिसको GPIO पिन्स बोलते हैं. ये GPIO पिन मैंने किस लिए यूज कर रहा हूँ? आई एम यूजिंग देम टू स्विच ऑन माई पंप एंड स्विच ऑन माई इंडिकेशन लैंप. एक में बत्ती जल जाएगा और दूसरे में पंप चालू हो जाएगा. तो जब भी आपने हाथ को सामने ले जाएंगे, एक जगह में बत्ती जल जाएगा और पंप चालू होगा, नहीं तो नीचे सोलेनोइड वाल्व ओपन हो जाएगा. एंड दिस इज हार्डवेयर कंप्यूटिंग. दिस इज हार्डवेयर कंप्यूटिंग. नाउ हाउ इट बिकम्स IoT? यू पुट ए रेडियो देयर. इफ इट इज ए माइक्रोबीट, नाउ आपने माइक्रोबीट का इंटरनल रेडियो यूज करके आपने सीधा उसको सामने आपका मान लीजिए 100 मीटर दूर पे आपका कंट्रोल टावर है, उसमें आपको बतला देंगे जी ये अभी इतना बार चालू का ये अभी स्पे कर रहा है. सो एक काउंटर को बढ़ा देगा. सो यू कैन मेक ए काउंटर हाउ मेनी टाइम्स दिस स्प्रे हैज वर्क एंड इट ट्रांसमिट टू योर कंट्रोल टावर. दैट्स बिकम द IoT प्रोजेक्ट. सो दैट वे इट गेट्स कनेक्टेड टू ए नेटवर्क. ये आपने BBC माइक्रोबीट में कर सकता है, Arduino में भी कर सकता है. Are you getting my point? Any question? Yes, please. How 25 red LEDs lights that can be used to create games? One game is that you can make it a 25 LEDs जो है ना, you just imagine, you will create a room somewhere, then you will use the magnetometer of our that BBC microbit, you will tell your friend to tilt it in such a way that one LED will move to that room on a corner. Say 4 LEDs you have designated as a room. So you will tell your friend to tilt it such that the LED will move to that room. So you have to put your imagination there. When somebody tilts it to one direction, that LED will move one unit. If it moves again to the other direction, again it will come back to the other position, the previous position. So that way you can, just like a spirit ball, you will guide it to the home position. So you have to put your imagination there. You see, game controllers are highly imaginative people. And
The other project is that in BBC Microbit, you can do that in a 100 meter distance, using BBC Microbit, you can set up an intruder alarm. The moment somebody passes close to, say, this sensor can sense up to 5 meters. So if somebody comes closer to 5 meters, it will sense and it will send signal to other microbit, which is 100 meters away. So sitting at a 100 meters room, apart room, आप उसमें बैठ के अपने उसको देख सकते हो कोई आ रहा है कि नहीं आ रहा है. इसको आपने स्टेप काउंटर जैसे यूज कर सकते हो. आपका स्कूल का गेट पे ये लगा दीजिए. इन द एंट्रेंस ऑफ योर स्कूल आपने दोनों साइड पे दो माइक्रोबिट लगा दीजिए. एक दूसरे से कंटिन्यूसली कम्युनिकेट करते रहेगा. जैसे ही एक आदमी पास करेगा दोनों का सिग्नल इंटरप्ट होगा. दोनों का सिग्नल इंटरप्ट होगा और दोनों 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 का सिग्नल जैसे ही इंटरप्ट होगा दोनों देख लेगा जो एक आदमी एंट्री किया है. सो दैट वे यू कैन सेट अप ए काउंटर देयर. सो आई टोल्ड यू ना, यू हैव टू फायर अप योर इमेजिनेशन. जितना इमेजिन कर सकता है उतना सारे चीज आप इसमें बना सकते हो. I have more than 100 projects all over the world, and most of them are in a chota sa ek Arduino board mein hai. BBC Microbit, I have never done any project on BBC Microbit, but Arduino mein mera bahut sare projects hai. Arduino mein mera bahut sare projects hai. And Arduino छोड़ के आपने देखेंगे जो आजकल हुआ था लोरा. लोरा टेक्नोलॉजी, लो रेंज टेक्नोलॉजी. आई डिड क्वाइट अ फ्यू प्रोजेक्ट्स ऑन लोरा टेक्नोलॉजी यूजिंग, जैसे दोनों Arduino आप यूज कर लिया, दोनों Arduino का बेस में आपने. तो ये जो दोनों साइड में आपने लोरा रेडियो लगा देंगे, लास्ट डे आपको दिखाया था मैंने लोरा रेडियो लगा देंगे तो आपने रिमोट टेलीमेट्री कर सकता है. रिमोट टेलीमेट्री मीन्स सपोज आपका जो कल्टीवेशन फील्ड है, मान लीजिए आपका कल्टीवेशन फील्ड जो है ना आपसे करीब 3-4 किलोमीटर दूर पे है. आपने खेत में आपका जो हाइग्रोमीटर, एक हाइग्रोमीटर आता है जो जमीन का जो नमी जो है ना, हाउ वेट इट इज इट मेजर्स. तो आपको कंटिन्यूसली वो जो जमीन का जो ह्यूमिडिटी है ना, इट विल सेंस इट एंड इट विल ट्रांसमिट यू. 4-5 किलोमीटर का अंदर वो जो है ना आपको कंटिन्यूसली ट्रांसमिट करेगा. सो दूर पे बैठ के आपने पंप चलाना है तो पंप चला सकते हो. और ये प्रोजेक्ट का कॉस्ट भी बहुत ही मतलब मामूली होगा, ज्यादा नहीं होगा. आपने 4-5 हजार में प्रोजेक्ट बना सकते हैं. मैंने एक प्रोजेक्ट किया था अपना NTPC में, आपने आप लोग बिलीव नहीं करोगे, 5,000 रुपया में हम लोग हाइडल पावर प्लांट जो है ना, जो अपना इधर विंदनगर में एक NTPC का प्लांट है जिससे करीब 5.5 किलोमीटर दूर है, हम लोग लेके आ गया था 5,000 रुपया में. कोई बिलीव नहीं करेगा. फिर मान लीजिए आपका आज का जमाना में वो हो गया ना, आपका एटमॉस्फेयर है कितना, डस्ट है, PM2.5, PM5 कितना है. तो ये जो उसका जो सेंसर है, आपको अभी जो मैंने सेंसर देखा था अल्ट्रासोनिक सेंसर जो है ना, ये 50-70 रुपीज में आता है. और जो PM2.5 का जो सेंसर है ना, इट कम्स फॉर 1500 से लेकर 2000 रुपया में आता है. उसका साथ एक Arduino लगा दीजिए, उसका साथ जैसे एक डिस्प्ले था ना, नहीं BBC Microbit का साथ लगा दीजिए, एक डिस्प्ले लगा दीजिए, तो लोकल में भी देखेगा और आपका 100 मीटर दूर पे भी आपने ले जाके देख सकता है. तो कितने रुपया होगा आपको, 3-4 हजार रुपया में आपने एटमोस्फियर में कितना डस्ट है आप मेजर कर सकते हो. फिर एक टॉकिंग कैलकुलेटर, टॉकिंग क्लॉक मैंने बोला था ना,
talking clock is, you can make a talking clock. Talking clock जो है ना, ये भी मैंने करीब कोई 1000-1500 रुपया में ये टॉकिंग क्लॉक भी बनाए थे। इसमें एक आर्डुइनो रहेगा और आपका देखिए इस टाइप का है ये। You can hear it now. Every minute it speaks up. Every minute it speaks up with a clock, with a date, with a temperature, everything. इसका temperature, इसका clock actually बहुत पुराना हो गया, मतलब ये बहुत दिन नहीं चला था, इसका clock थोड़ा सा time उल्टा पुल्टा हो गया, but it works. So that way you can make a talking clock also. इसमें MP3 लगा हुआ है, तो MP3 में आपने सारे वर्ड्स जो है ना, पॉसिबल वर्ड्स लाइक ए रेलवे अनाउंसमेंट सिस्टम, सारे वर्ड्स आपने डाल दिया है और वो कंप्यूटर क्या कर रहा है, जो जो जब जब चाहिए उसको उठा उठा के वो बोलते रहे। कैन यू हियर? यस यस सर यस ना। This is again another IoT project because it is getting time from RTC. इसमें real time clock एक छोटा सा लगा हुआ है जो 20-25 रुपया में आ जाता है और ये जो है ये less than 2000 रुपीज ये करीब बन जाएगा। अगर आपका घर में इंटरनेट है तो उसको इंटरनेट के साथ जोड़ देंगे तो कंटिन्यूस भी इंटरनेट से वो टाइम लेते रहेगा, तो इट विल बी एन IoT project then. So any question? No sir. No sir. So my point is that if you no sir, आपने अगर सोचोगे मेरे को क्वालिफिकेशन चाहिए, नो, हार्डवेयर कंप्यूटिंग करना है तो आपको जो करना है वो है दिमाग चलाना, इमेजिनेशन, जितना आप कल्पना कर सकता है उतना ही आपने प्रोजेक्ट बना सकता है। और आज का जमाना में तो मैंने इन द लास्ट प्रेजेंटेशन आई सेड दैट इलेक्ट्रॉनिक्स आज से 30 साल पहले कैसा था, जो सोल्डरिंग वायर लगा के सोल्डरिंग करना है, फिर रेडियो नहीं तो ट्रांसमीटर सॉर्ट ऑफ थिंग बनाना है। नो, एक डिवाइस है रेसबेरी पाई, रेसबेरी पाई कंप्यूटर में अगर आपने प्रोग्राम कर दोगे तो इट विल एक्ट एज ए ट्रांसमीटर, आपका वॉयस वो ट्रांसमिट करेगा, आपका इंटरनेट का जरिया में वो इंटरनेट में वो ट्रांसमिट कर सकता है और इट कैन ट्रांसमिट इन द एयर 200 मीटर, इट कैन ट्रांसमिट इन द एयर FM जो बैंड है उसमें वो ट्रांसमिट कर सकता है। एंड दिस इज द दिस आई लास्ट टाइम आई शोड यू दैट ESP32 इज द most versatile now available in the market, which can do more than like Arduino or BBC Microbit. It's very powerful, it can connect to your internet, it has a Bluetooth, and also it has got a huge number of LEDs. Just a minute. So that's the beauty of hardware computing. So any question? Sir, can we write multiple program? Let's say like I have written one program and after that I would like to rewrite that program. So can I
erase the previous program and write it again? Yes. Okay. That's the beauty of hardware computer. Now, सब कुछ change करके दूसरा लगा दीजिए. Okay. And Arduino, Arduino is the beautiful thing is that Arduino आपने market में देखेंगे ना, तो 100 रुपया से लेके 100 रुपया से लेके 150-200 रुपया में वो जो उसका जो चिप है वो मिल जाता है. आप उसको प्रोग्राम करके आप कहीं पे भी यूज कर लीजिए, फिर चेंज करना है उसको उठा के फिर रीप्रोग्राम कर दीजिए. उसका अंदर एक ईईपी रोम रहता है, इरेजेबल प्रोग्रामेबल रीड ऑनली मेमोरी है. ओके. सेम सभी में है, ESP32 में है, ESP8266 में है, देन BBC माइक्रोबिट में है. इसको आपने मेमोरी जैसे यूज भी कर सकता है. मैंने आपने इसको आपका कुछ डिजिट याद करके रखना है, इसमें प्रोग्राम करके इसको ईईपी रोम में रख दीजिए, वो 100 साल तक रहेगा. वो इतना एडवांटेज. बिकॉज आई डिड सम प्रोजेक्ट वेल, एवरीबॉडी नोज हाउजी, दैट्स अ वेरी पॉपुलर गेम हियर इन सिंगरौली. यस सर. तंबोला जिसको बोलते हैं. ओके. In a tambola, if you see, tambola is actually a game of generating random numbers.
Sir, what is this? Sir, what is that? Sir, what is that? Sir, we can leave. प्रोग्राम छोड़ने से पहले लोग अपना अपना अगर परिचय दे देंगे तो काफी अच्छा रहेगा और क्या लर्निंग हुआ. सुयश इंट्रोडक्शन देने को बोल रहे हैं. नहीं, प्रोग्राम जब खत्म होगा उसके बाद. सर आपका म्यूट है. सर सुनना तो है सर, म्यूट है आपका. या ये बीबीसी माइक्रोबीट नहीं तो आर्डुइनो नहीं तो पिछले दिन जो बतलाए थे ESP8266 और 32, ये सब आप लोग अगर कोई भी एक खरीद के शुरू करेंगे तो बहुत सारे हेल्प प्रोग्राम्स है. चाहे तो मैं भी दे सकता हूँ. तो यू विल फाइंड दैट हार्डवेयर कंप्यूटिंग इज अ रियल फन. अपने एक जगह पे एक लाइन चेंज कर रहा हो एंड यू फाइंड दैट यू कैन रन एन एलईडी नहीं तो एक रिले को चला सकता है, एक पंप चला सकता है, एक दरवाजा खोल सकता है, बंद कर सकता है. मतलब बहुत सारे चीज आपने देखेंगे जो हाउ यू आर इमेजिनिंग मतलब यू आर कंट्रोलिंग ए रियल लाइफ थिंग विद ए कंप्यूटर. और एक बार प्रोग्राम कर देंगे तो लगातार चलते रहेगा. तो दैट्स द ब्यूटी. एक लाइन लिख रहा है और उसी में चेंज हो जा रहा है. और जितना इमेजिन कर पाएंगे उतना ही मजा है इसमें. यस तिवारी साहब, तिवारी साहब आप अभी यू जस्ट टेक ओवर. मेरा जितना बोलना था वो तो हो गया है. धन्यवाद सर.
मैडम आपका म्यूट आ रहा है, पहले अनम्यूट कर लीजिए, म्यूट आ रहा है। अनम्यूट कर दिया हूं मैं सबको अनम्यूट कर दिया हूं। मैं रघुनंदन शर्मा जी से कुछ बोलना चाहे तो बोले। लग रहा है उनका आवाज नहीं जा रही है। स्पर्श अग्रवाल, एवरीबॉडी कैन अनम्यूट देमसेल्फ, सबको मैंने अनेबल कर दिया हूं। स्पर्श अग्रवाल, यस डॉक्टर, अब अपने बारे में बताइए और क्या आज सीखे और आगे भी क्या करना चाहेंगे इसमें बताइए। मैं आगे बढ़ रहा हूँ, लग रहा अभी सोच रहे हैं। अस्मिता बागची सर, इससे रह गए। Thank you, sir, and everyone who has taken such initiative. I'd like to thank everyone. Thank you very much. It's very inspiring. Next, Dr. Dipti Gaur. Dr. Deepthi Gaur from Gwalior. Okay, I'm going for next. Chavi Jha. Sir, it was very interesting and exciting. First, you tell about yourself. From where are you talking? I'm Chavi Jha from Pune, Maharashtra. So I am his father. My name is Bhaskar Jha. We are from Pune, Maharashtra. And I am from Navodaya Vidyalaya, Darbhanga. I studied from there. And after that, I have did my engineering from NIT Jamshedpur. And this program, I liked it very much. Thank you very much, Santa. Thank you very much, Vijay sir. And thank you very much, Somnath sir, for presenting this presentation in such an exclusive way that even a kid like Chavi, she has enjoyed it and learned lot of it. And we have also thought one project which will be working on that. So we have an overhead tank in our hometown and which sometimes overflows. So we have thought of a project that will be using this Arduino Uno, and there we will try to create a sort of DIY which will help us to understand when the tank is full. Thanks, sir. That's a great over project. Go ahead. Thank you, sir. Yes. Next is Swati Singh. नमस्ते, एक तो वो बना दीजिएगा, फाइल अपने पास खत्म है, उसके लिए एक तो प्रोसेस करता हूं। एक तो पांडे जी बनाया था, तो आया था। स्वाति सिंह, आई थिंक शी इज नॉट अवेलेबल। प्रदीप नारायण मिश्रा, anyone would like to talk, please tell, otherwise we will stop here. Vijay Tiwari sir, kuch bolna hai aap bata dijiye last mein. Thanks jitne
वी प्लेटियंस बोलो आज के कार्यक्रम में, आज के वर्कशॉप में अपना योगदान दिए हैं। सभी को सरस्वती विज्ञान क्लब की ओर से व नवोदय मिशन की ओर से हार्दिक धन्यवाद। हम लोगों का इस प्रकार से ये पहला प्रोग्राम था। कुछ बरसात के कारण इंटरनेट में व्यवधान आने के कारण कुछ प्रोग्राम में बाधा पहुंची, उसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूं। पुनः इस प्रकार से हम और ताकत के साथ और अच्छे मनोबल के साथ, विश्वास के साथ हम इस प्रकार के कार्यक्रम समाज व राष्ट्र के हित के लिए, छात्रों के हित के लिए हम लोग करें, इसके लिए आप लोगों का आशीर्वाद चाहिए, आप लोगों की दुआएं चाहिए। और जो ईमेल सर ने दिया है उस ईमेल पर मुझे सुझाव भी चाहिए कि हम इस प्रकार से करें। मैं वर्कशॉप को संपन्न कराने में श्री सोमनाथ जी बेरा एडीएम एनटीपीसी विंध्याचल को हार्दिक धन्यवाद देता हूं, आभार व्यक्त करता हूं उनका। बिना किसी पारिश्रमिक के, बिना कुछ लिए समाजोत्थान के लिए उन्होंने अपना इतना अमूल्य समय दिया हम लोगों के लिए। मैं सरस्वती साइंस क्लब के संरक्षक श्रीमान देवकांत जी सारस्वत जी को भी हार्दिक नमन करता हूं, उनका अभिनंदन करता हूं कि वो हमेशा हमको आत्मबल देते जाते हैं और उनके कारण हम ये कार्यक्रम कर सके। कार्यक्रम फिर से मैं सभी को प्रणाम करता हूं, सबका अभिनंदन करता हूं, वंदन करता हूं और आपको इस कार्यक्रम में ज्वाइन के लिए आपके प्रति आभार प्रदर्शन करता हूं। इस कार्यक्रम में अपना अमूल्य समय दिया इस हेतु मैं आभारी हूं। पुनः इस उम्मीद के साथ कि आपका आशीर्वाद मेरे साथ में रहेगा, धन्यवाद, बहुत बहुत वंदन, बहुत बहुत अभिनंदन, स्वागत, थैंक्स। ओके, बाय बाय, थैंक यू। थैंक यू सर। Okay, thanks to everybody. I'm stopping here now. We'll see you again.